जी बिस्मिल्लाह, ये एचपी का लैपटॉप है, प्रो बुक है, 450 G4 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन किया हुआ है, ये ऑरेंज लाइट इसकी जल रही है। पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, किसी किस्म की कोई लाइट इसकी जो है ना पावर की ऑन नहीं हो रही, लेकिन मशीन के ऊपर ये लोड ले रहा है। ठीक है, चार्जिंग की लाइट सिर्फ ऑरेंज ऑन है और टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। ठीक है, प्रॉपर जो है ना तकरीबन अभी डेडी कंडीशन आई है हमारे पास, तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। चलें इसको चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है, उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। तो ये कंप्लीट ओपन कर लेंगे। ठीक है, मदरबोर्ड निकाल के बाहर तो इंशाल्लाह इसको वेरीफाई करेंगे प्रॉब्लम किस एरिया में आ रही है। तो चलें स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन करते हैं पहले, फिर इंशाल्लाह इसको वेरीफाई करते हैं।